राम राम दोस्तों, मैं पुनीत चौधरी। आज हमारे बैंगन का डे 15 है। पेड़ की ग्रोथ चेक कराते हैं। चेक करो भाई, जैसे ये पेड़ है ऐसे ही सभी पेड़ हो गए हैं। ये जम गए हैं। अब ये पत्ते फुटेर भी करने लगे हैं इसके। अभी सब पौधे ऐसे ही हो रहे हैं, दो दो तीन तीन पत्तों के हो गए हैं। ये देखो आप। और भाई इसमें खाद क्या लगाएं वो भी कमेंट हमें ज़रूर करें। ये चेक करो, और भी दिखाता हूँ मैं तुम्हें। ये देखो, सभी पौधे तीन तीन पत्तों के हो गए हैं और किसी में आ भी रहे हैं, फूट भी रहे हैं। ऐसे ही सभी पौधे हो गए हैं हमारे। और हमने जो नए लगाए हैं वो अभी बड़े नहीं हैं, छोटे ही हैं, यानी कि वो तो अभी जमे रहे हैं अभी। और उनका भी अपडेट देते हैं। बने रहे हमारे साथ। लाइक एंड सब्सक्राइब फॉर मोर वीडियो।